क्या आप जानते हैं धरती पर हर सेकंड लगभग 100 बार बिजली गिरती है? जी हाँ, पूरी दुनिया में लगभग हर सेकंड में करीब 100 बार लाइटिंग गिरती है, यानी कि एक दिन में लगभग 80 लाख बार बिजली गिरती है। इसका मतलब यह हुआ कि जब आप यह वीडियो देख रहे हैं तब भी कहीं न कहीं दर्जनों बार बिजली गिर चुकी होगी। क्या आपने कभी अपने सामने बिजली गिरते हुए देखे हैं? कमेंट में ज़रूर बताना।